दोस्तों, जब कभी भी हम सरकार की किसी योजना से खुश नहीं होते या हमें ऐसा लगता है कि ये योजना हमारे हित में नहीं है, तो हम सरकार के विरोध में प्रोटेस्ट करते हैं। और हम में से कुछ लोग इतने उग्र हो जाते हैं कि वो सरकारी संपत्तियों जैसे ट्रेन आदि को भी जलाना शुरू कर देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, एक ट्रेन को जलाकर आप अपने देश के कितने करोड़ का नुकसान कर रहे हैं? अगर नहीं पता तो आइए जानते हैं। इसे आसान भाषा में समझने के लिए हम ट्रेन को दो हिस्सों में बांट लेते हैं, एक ट्रेन का इंजन और दूसरा ट्रेन का डिब्बा या बोगी। एक ट्रेन के इंजन को बनाने में करीब 20 करोड़ रुपए का खर्च आता है, वहीं दूसरी तरफ एक ट्रेन के डिब्बे को बनाने में करीब 2 करोड़ रुपए का खर्च आता है। और एक पूरी ट्रेन में लगभग 24 डिब्बे होते हैं। ऐसे में हम कह सकते हैं कि एक ट्रेन को जलाकर हम अपने देश का लगभग 60 से 65 करोड़ रुपए का नुकसान कर रहे हैं।